3 ऐसे खतरनाक अलार्म क्लॉक जो आपकी नींद उड़ा देंगे। आखिरी वाला देखकर तुम्हारा रिएक्शन कुछ ऐसा होगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर तुम बॉय हो तो वीडियो को लाइक करो, और अगर तुम गर्ल हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, और अगर तुमने कुछ नहीं किया तो मैं समझ जाऊंगा। तुम कुछ और हो तो जल्दी करो। नंबर 1 पे है ये पंचिंग अलार्म। ये टाइम होते ही तुमसे तुम्हारा मोबाइल छीन लेगा और एक ही मुक्के में तुम्हें ऊपर पहुंचा देगा। नंबर 2 पे है रनिंग अलार्म क्लॉक। ये अलार्म क्लॉक आपको सुबह उठने पर मजबूर कर देगा। अगर आप इसके अलार्म के बजने से नहीं उठते हैं तो ये आपके पूरे घर में घूम घूम के शोर मचाने लगेगा, जिससे आपको बेड से उतरकर इसे बंद करना पड़ेगा। और आखिरी में आता है ये स्क्विड गेम अलार्म क्लॉक। ये वाला अलार्म अगर तुमने टाइम से बंद नहीं किया तो ये सीधा गोली मार के तुम्हारा किस्सा ही